एवरीवन, दिस इज शाहब लोधी। आज मैं YPR के एक इनहेरिटेड प्रॉब्लम के ऊपर बात करूँगा जो इसकी टाइमिंग चेन की आवाज़ है खिर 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 करके जो आती है तकरीबन हर मॉडल के अंदर है। इसके टाइमिंग चेन के अंदर क्या मसला है, क्यों इसके अंदर आवाज़ आती है, वो मैं आज डिस्कस करूँगा। और अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ डू इट। इस वीडियो को अपने फेलो राइडर्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मैं काफ़ी देर से ना इस आवाज़ को ये मुझे क्योंकि बड़ा तंग करती थी। जब मैंने इसके कैम्पशन टेंशनर देखा तो इसके अंदर देखा, क्योंकि मैंने बड़ी बाइक्स को भी इंजन बिल्ड किए हुए हैं और उनके अंदर जो कैम्पशन टेंशनर होते हैं वो बड़े ज़बरदस्त किस्म के होते हैं। इसका जो डिज़ाइन है वो ज़रा डिफरेंट होता है जो इसके अंदर था। तो इसको देखते साथ मुझे इसके अंदर एक मसला मुझे नज़र आया कि ये क्यों आवाज़ करती है। फिर मैं सोचता रहा कि मैं इसको रीडिज़ाइन करके मैं ख़ुद बनाने की कोशिश करता हूँ, मैं ख़ुद बनाता हूँ इसको। लेकिन उससे पहले मुझे एक यूट्यूब चैनल पे इसका एक रेफरेंस मिला इस प्रोडक्ट का, और इस प्रोडक्ट की वजह से मैं उसका चैनल को भी क्रेडिट देना चाहूँगा। मैं उसका लिंक शेयर कर देता हूँ, मेरे जेल में उसका नाम नहीं आ रहा। और उसके अंदर उन्होंने ये चीज़ मेंशन किया था, लेकिन उसमें उन्होंने ये बताया हुआ है कि ये क्योंकि इसका स्प्रिंग सख्त है इस वजह से ऐसा कुछ मसला नहीं है। स्प्रिंग सख्त जितना मर्ज़ी कर ले वो फिर भी आवाज़ करेगा जो इसका ओरिजिनल है, क्योंकि उसमें एक मसला है, वो मैं आपको दिखाता हूँ क्या मसला है इसके साथ। तो लेट्स सी क्या रिज़ल्ट आता है। ये होता है कैम्पशन टेंशनर, इसके अंदर मसला है। इसको हम खोल कर रिप्लेस करेंगे इम्प्रूव्ड वाले से। ये वाला है इसका ओरिजिनल टेंशनर, जो कि इसके मसला मैं आपको बताता हूँ। इसकी पहले मैं वर्किंग बताता हूँ कि क्या होती है। टेंशनर का काम होता है कि एक तरफ को जाना, आगे आगे पुश करना, वापस नहीं आप इसको नहीं कर सकती। आगे जा सकता है लेकिन वापस नहीं आ सकता। वापस ले जाने के लिए आपको इस डिज़ाइन जो ओरिजिनल आता है उसको लॉक ऊपर करना है। और ये अब इससे होता क्या है कि जैसे जैसे चेन चल के लूज़ होती जाती है, जो टाइमिंग चेन होती है, ये बाहर निकल के उसको पुश करता जाता है, अपनी जगह पे रखता है। और क्योंकि चेन में थोड़ा सा स्लैग होता है, वो स्लैग मतलब थोड़ा सा जब स्पीड में जाती है तो वो थोड़ी छलकती है। तो उस छलकने को रोकने के लिए इसको वन साइड होना चाहिए, मतलब ये सिर्फ आगे जा सकता हो, पीछे ना आ सकता हो। पीछे नहीं आप कर सकते इसको, ये आगे जा सकता है, पीछे नहीं आ सकता। इसी तरह ये भी वही है, लेकिन इसका डिज़ाइन डिफरेंट है और इसका ये है। अब इसके डिज़ाइन में मसला क्या है कि इसके अंदर अगर आप गौर से देखें, इधर नोट करें, इसके अंदर स्लैक है, इसके अंदर प्ले है। ओरिजिनल के अंदर प्ले होती है। वो क्यों प्ले होती है कि इसके अंदर डिज़ाइन फॉल्ट है, क्योंकि इसके अंदर ये स्टेप्स बने हुए हैं, डिस्क्रीट स्टेप हैं, जिसके अंदर इसके अंदर प्ले रह जाता है जो कि आवाज़ करता है। मैंने 500 के भी इंजन GS 500 है, वो खड़ी हुई है GS 500, उसके भी इंजन किए हुए हैं। उसके अंदर ये बड़ा ही खूबसूरत आता है और वो ये वाला डिज़ाइन होता है। अब ये किसी ने बना के रखा हुआ है, मैंने सोचा था कि मैं बनाऊँ, लेकिन मुझे उससे पहले ही एक वीडियो के रेफरेंस के थ्रू इस प्रोडक्ट का मिला। और इस प्रोडक्ट के अंदर जो डिज़ाइन है वो बहुत अच्छा है। जो ओरिजिनल होता है उसके अंदर डिस्क्रीट स्टेप्स हैं, मतलब एक से दूसरा स्टेप है, इसके अंदर कंटिन्यूस स्टेप है। इसको अनलॉक करने के लिए आपको ये की आती है साथ, इसको आपने घुमाना है। फिट करने से पहले आप इसको बिल्कुल लूज़ कर लेते हैं, इसको यहाँ पे रखते हैं, लॉक कर लेते हैं और यहाँ पे लॉक हो जाता है। और जब आप इसको फिट कर देते हैं इंजन के अंदर तो आप इसको ऐसे खोल देते हैं तो ये आगे प्रेस कर देता है। अब इसके अंदर क्या फ़ायदा है हमें लगाने का, जैसे कि वीडियो मेंशन किया हुआ था उन लोगों ने कि इसका कोई स्प्रिंग बड़ा है या कुछ ऐसा कोई मसला नहीं है। इसका डिज़ाइन डिफरेंट है। अब ये आगे जाएगा लेकिन इसमें देखें प्ले नहीं है, बिल्कुल प्ले नहीं है। ये खुलता जाएगा लेकिन वापसी इसकी नहीं होगी, प्ले नहीं है। जबकि आप इसमें देखें प्ले है, ये प्ले है जो आवाज़ कर रही होती है एक्चुअली। अब हम इसको लगाते हैं और फिर आपने पहले तो देख लिया कितनी आवाज़ कर रही थी बाइक, और इसके लगाने के बाद देखते हैं क्या सिचुएशन है। आइए।
वीडियो में मैं आपको एक और भी बात की क्लैरिफिकेशन कर दूं। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि आप यहाँ से नट खोल के इसके अंदर पेचकस लड़ा के इसको प्रेस करें तो आवाज़ बंद हो जाएगी। मैं कभी भी उस चीज़ को रेकमेंड नहीं करूँगा। इसकी वजह यह है कि इसके पीछे जो स्प्रिंग लगा हुआ है, इस बोल्ट के पीछे जो स्प्रिंग है, उस स्प्रिंग का काम है इसको एक ख़ास टेंशन के मुताबिक, जितना इंजन की कैपेसिटी है, उस टाइमिंग चेन की कैपेसिटी है, उसके मुताबिक इसको प्रेस करना। अब आप इसको ज़बरदस्ती पेचकस लड़ा के उसकी फोर्स से ज़्यादा जब इसको आप प्रेस करने की कोशिश करेंगे तो टाइमिंग चेन बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएगी। टाइमिंग चेन हद से ज़्यादा प्रेशर में आ जाएगी। वो जितनी वो उसको दबना चाहिए उससे कहीं ज़्यादा वो उसके अंदर प्रेशर आ रहा होगा, तो टाइमिंग चेन भी जल्दी उड़ेगी उससे और इंजन भी लोड में आ जाएगा। तो नेवर डू दैट। इंजन की नॉइज़ ख़त्म हो गई। अच्छा, टाइमिंग चेन इंस्टॉल करने से पहले आपको इस चीज़ को इंश्योर करना है कि आपके जो टैपेट एडजस्टमेंट्स हैं अपने स्पेक्स के मुताबिक हों। सबसे पहले आपने टैपेट एडजस्ट करने हैं, क्योंकि टाइमिंग चेन और टैपेट की आवाज़ बहुत मिलती जुलती होती है। तो आपको कभी ऐसा लगता है कि वो टाइमिंग चेन है लेकिन होता वो टैपेट है। तो जो रॉकर आर्म्स हैं टैपेट हैं, इसको 0.08 mm पे करना है और एग्जॉस्ट को 0.1 mm पे करना है। ये करने के बाद आपने फिर भी आपकी आवाज़ आ रही जैसे इस बाइक में आ रही थी, तो हमने सबसे पहले इसके टैपेट किए और उसके बाद हमने इसका टाइमिंग टेंशनर चेंज किया और अब उसके बाद आपने आवाज़ सुन ली है। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है। एक दफ़ा फिर मैं स्टार्ट करूँगा। बिल्कुल गायब। आई होप कि आज का जो टॉपिक था वो आपके लिए हेल्पफुल होगा। इसको अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और लिंक जो भी प्रोडक्ट का मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर देता हूँ। और इसके अलावा आपके जो भी क्वेश्चन हो, कमेंट्स हों, ज़रूर अपने कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। और आपके कोई और क्वेश्चन हो तो मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊँ, वो आप ज़रूर बताइएगा। मैं अपने पास एक लिस्ट मेंटेन कर रहा हूँ जिसके अंदर मैं सारे क्वेश्चंस और जो वीडियोस आपके लोगों की तरफ से आती हैं रिक्वेस्ट, मैं वो अपने पास नोट कर लेता होता हूँ और इसके ऊपर मैं टाइम टू टाइमली अपडेट करता रहता हूँ। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।